नमस्कार, हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू CIET NCERT's लाइव फोन इन इंटरैक्टिव प्रोग्राम. आई एम तन्वी खुराना एंड दिस इज अ क्लास फॉर मैथ्स फॉर ऑल द स्टूडेंट्स हु आर स्टडिंग इन क्लास 9th. यू वॉचिंग अस एट ई विद्या चैनल नंबर 9 एंड यू आर ऑल्सो वॉचिंग अस ऑन आर यूट्यूब चैनल दैट इज NCERT PM ई विद्या चैनल नंबर 9. टुडे वी आर गोइंग टू टेक अप चैप्टर नंबर 9, सर्कल्स. So if you have any questions, any doubts regarding this chapter, any question that you are unable to solve, please reach out to us. आप चाहें तो हमें फ़ोन कर सकते हैं. नंबर है 8800440559. अगर आप चाहें तो हमें ईमेल भी कर सकते हैं. ईमेल आईडी होगा dth.class9@cit.nic.in. प्लीज़ वेलकम कीजिएगा हमारी आज की मेहमान का. वी हैव विद अस मिसेस बीना प्रकाश. मैम, अ वेरी वार्म वेलकम टू यू. थैंक यू तन्वी जी एंड गुड इवनिंग टू ऑल माय लर्नर्स. गुड आफ्टरनून टू यू एज वेल मैम. मैम इज अ सीनियर PGT इन मैथमेटिक्स फ्रॉम कैंपियन स्कूल भोपाल. तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं, सर्कल्स, और मैम से पूछते हैं. मैम, हाउ इज दिस chapter important for all the students who are studying in class 9, and would you be solving a few equations for better understanding? Now actually this chapter deals with geometry. Okay. Geometry is a very important aspect in mathematics, and geometry helps you to visualize things. Through geometry, try to visualize the things. More concept will be clear if you visualize through the geometry. Like this chapter also has its own importance. So what all important informations you are getting from this chapter with previous chapters informations, you have to compile all the informations to go ahead with any topic in mathematics. So let's take up this chapter at circles, right? Circles, you all have heard about this word circles. You all know certain elements of circles. Elements of circles means what are things that we are relating circles to. The first one is known as radius. If you remember, radius, center. First of all, center. Then let me start with the definition of center, circle. I'm sorry. Let me start with the definition of a circle. Circle is a, it is set of points. We have set of points which moves at a constant distance from a given point. So let me have this as a given point. This is a given point. This given particular point is known as its center, right? And every point which is at a distance, some fixed distance, this is one distance, this is one distance, all these distances are fixed. So it's all these points that you see on this, they satisfy the condition that its distance from center C is same, and us fixed distance ko bolte hain radius, right? So this is actually the basic definition of circle. I think bachcho ye sab aapko definition basic definitions ko maloom hai. To circle ke kuch kuch elements hain which you are all aware of, that is center, radius, ye to theek hai. Now iske alawa what do you have? That's chord. Chord kisko bolte hain? You take up any point on the circles, theek hai. अब उन दोनों को ज्वाइन करते हुए एक लाइन सेगमेंट बना रहे हैं, तो दैट लाइन सेगमेंट इज नोन एज अ कॉर्ड. तो आप देखेंगे कि आप कोई भी पॉइंट्स ले लीजिए इस सर्कल में, आप किसी भी दो पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो यू गेट अ लाइन सेगमेंट. और अब देखिए, अब ये ए को मैंने अगर इससे ज्वाइन किया तो दिस इज अनदर लाइन सेगमेंट. अब आपको क्या दिख रहा है? द लाइन सेगमेंट ए बी और लाइन सेगमेंट ए सी में लेंथ में फर्क है. That means आपने जो भी पॉइंट सेलेक्ट किया सर्कल पे, उस पर आप लाइन सेगमेंट जब बनाएंगे तो वो लाइन सेगमेंट सेम होना जरूरी नहीं है. सो वी हैव कॉर्ड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ्स. हर कॉर्ड का लेंथ अलग अलग होगा. अगर आप एक फिक्स पॉइंट को लेते, ए को फिक्स पॉइंट लेते हैं, डिफरेंट पॉइंट्स ऑन द सर्कमफेरेंस लेंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट लेंथ्स के कॉर्ड मिलेंगे, ठीक है. तो सबसे बड़ी बात है, डिफरेंट डिफरेंट कॉर्ड्स का लेंथ मतलब ये बढ़ते जाएंगे. जैसे ए भी छोटा दिख रहा है ए सी से, और कोई पॉइंट ले लेते, मैं ए और क्यू को ज्वाइन करूंगी तो आपको दिखेगा कि ए एंड क्यू बड़ा है ए सी से भी, तो इसका मतलब बढ़ते जा रहा है. तो ऐसा है क्या कि ये बढ़ते ही जाएगा? ऐसा भी नहीं है.
इसीलिए दैट इज बिकॉज दिस इज नोन एज द लॉन्गेस्ट, दैट इज डायमीटर. डायमीटर मीन्स एक लाइन सेगमेंट ऐसा है जो सेंटर से पास होता है. अब ये देखिए ए सी कॉर्ड, सेंटर ऑफ द सर्कल इज एट ओ, ये ओ है जो ए सी में नहीं है. इट्स नेदर इन ए बी ऑल्सो, ए बी में भी नहीं है, ए सी में भी नहीं है, ना ही ये ए क्यू में रहेगा. तो दैट मीन्स ये जो सारे कॉर्ड्स हम बना रहे हैं दे आर नॉट पासिंग थ्रू द सेंटर. आगे समझ में, हर कॉर्ड को सेंटर से पास होना जरूरी नहीं है. The cord which passes through center is known as diameter and वो सबसे longest रहेगा. उसके बाद आप कोई भी cord बनाएंगे, you'll find that the cord का length कम होते जाएगा. So the longest cord that we can have is the diameter. Fine? So these are certain elements. दूसरी एक चीज है, information है कि segment, किसको segment बोलते हैं. Segment is a region that is between the cord and the circumference of a circle. So which region is that? Is a chord le lete and circumference of a circle. So ye ek region hua hai ki, so this is known as a segment. Fine. Aur agar maine ye region dekha, that is ye diameter p hai, iske beech mein ka jo region dekha maine, to ye aapko dikhega ki ye jo region hai, ye region इस रीजन से बड़ा है. तो दिस इज वन रीजन विद डायमीटर इज एंड द सर्कमफेरेंस इज अनदर रीजन. तो आपको एक चीज दिख रहा है कि ये जो रीजन है इट हैज सम वैल्यू एंड एरिया. इसको अब एरिया से कनेक्ट करिए, ये एक एरिया है. अब आप इसका अलग, दैट इज इस सर्कमफेरेंस से जोड़ के हमने ये रीजन बनाया. ऐसा तो ये इस सर्कमफेरेंस को भी जोड़ के बना सकते, that means वो region बन जाएगा आपका ये वाला length. तो you'll find that ये जो length है, this length, ये जो length बन रहा है, ये जो length है, this has greater area than this. तो इसका मतलब जो segment जो part है it can be minor or major. तो part में divided है, इट इज इधर माइनर और मेजर. मेजर मीन्स ज्यादा एरिया, माइनर मीन्स कम एरिया. फाइन. अब आपने जब देखा ये लाइन पी सी से, पी क्यू से जो बनाया हुआ रीजन है, दिस रीजन, यू विल फाइंड दैट ये रीजन या इसका ऑपोजिट रीजन, दैट इज ये पार्ट, दोनों एक ही एरिया है. दैट इज बिकॉज द डायमीटर डिवाइड्स द सर्कल इन टू टू इक्वल रीजन्स, और उसको बोलते हैं सेमी सर्कल. फाइन. सो दैट इज रिगार्डिंग द सेगमेंट. नाउ दूसरा चीज जो है वो है ए सेक्टर. नाउ सेक्टर किसको बोलते हैं? इट इज बिटवीन द रेडियाई एंड द सर्कमफेरेंस. इट्स बिटवीन द रेडियाई. अब देखिए रेडियाई मीन्स आई हैव टू टेक अप रेडियस. नाउ अब कोई रेडियस देख लीजिए, इसी में रेडियस, ये एक रेडियस हुआ ओ ए और ये ओ बी एक दूसरा रेडियस हुआ. आपको सेक्टर डिफाइन करना है. सेक्टर इज अ रीजन बिटवीन टू रेडियाई एंड द सर्कमफेरेंस. तो ये दो रेडियाई हुआ और सर्कमफेरेंस ये हुआ, तो ये हुआ एक रीजन. दिस इज नोन एज अ सेक्टर. फिर से आपको एक और चीज दिख रहा है कि इट कैन बी विद दिस सर्कमफेरेंस ऑल्सो. रेडियाई तो सेम ही है. That means again, the sector is divided either as major or minor depending upon the arc length. It depends upon the arc. Fine. So ये elements हमने छोटे class में समझा है. Now next thing is, let's see this angle made by chord. एक chord है AB. This is one chord AB. ये chord AB है. अब ये कॉर्ड ए बी, एंगल मेड बाय अ लाइन सेगमेंट. कभी भी अगर हमने एक एंगल को डिफाइन करना है और ये एक ए बी, दिस इज अ लाइन सेगमेंट ए बी. अभी मुझे एक एंगल डिफाइन करना है विच इज सबटेंडेड बाय दिस, दैट मीन्स इसके अगेंस्ट एक कोई पॉइंट लेंगे अदर देन विच इज देयर ऑन ए बी. ए बी को छोड़कर कोई भी एक जगह पर वील टेक अ पॉइंट विच विल बी मार्क एनी नेम, लेट मी हैव दिस नेम एंड देन जॉइन इट. This is known as the angle which AB has made at F.
ठीक है. सो वो ही चीज को आप इधर लेकर आइए. ए बी एक कॉर्ड है, दिस इज अ कॉर्ड. अब ये जो ए बी कॉर्ड है इसके एक एंगल के बारे में हम बात करना चाह रहे हैं, तो हमें एक पॉइंट ढूंढना पड़ेगा. एल, आपको पॉइंट कहाँ देखना चाहिए? एक पॉइंट हमारा एक स्पेसिफिक पॉइंट है विच इज नोन एज सेंटर, तो उसको हम ओ ले लेते हैं. और एक और पॉइंट है कि वो हो सकता है कि कोई भी पार्ट ऑफ द सर्कल, दैट इज सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल में है. तो जैसे मैंने एक पॉइंट पी लिया है, दिस इज अ पॉइंट विच इज ऑन द सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल. सो एंगल विच ए बी सबटेंड्स एट सेंटर, दैट इज एट सेंटर, इट इज ए ओ बी, दैट्स द साइन. ये सेंटर पर जो सबटेंड किया है. एंड द एंगल विच कॉर्ड ए बी सबटेंड्स एट अ पॉइंट ऑन द सर्कमफ्रेंस इज दिस. ठीक है, ये कहीं भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है. दिस इज अनदर एंगल, इट कुड बी इवन दिस, यहाँ से भी हो सकता है. ये भी तो पार्ट है सर्कमफ्रेंस का. सो दिस इज द एंगल ए एल बी. सो इस तरह से वी डिफाइन द एंगल मेड बाई अ कॉर्ड. फाइन, अब हम आगे चलते हैं. इसके अलावा अब करना क्या अपने को? अब यहाँ पे जो लिखा लें, लॉन्गर कॉर्ड सबटेंड्स ग्रेटर एंगल्स. अब आप वापस देखिए इसमें ये इंफॉर्मेशन क्या है. लॉन्गर कॉर्ड्स सबटेंड्स इक्वल एंगल्स. लॉन्गर कॉर्ड मतलब आपका कॉर्ड का लेंथ जितना लंबा होगा, ये लेंथ है ए बी का, आप इसको जितना बढ़ाते जाएंगे, तो डोंट यू थिंक एट सेंटर एंगल बढ़ते जा रहा है. देखिए ये एंगल बढ़ रहा है कि नहीं. अब वही चीज अगर आपने डायमीटर से ले, डायमीटर मीन्स इट्स अ लाइन विच इज पासिंग थ्रू द सेंटर. सो वॉट विल द एंगल इट मेक्स? दिस इज द एंगल. ठीक है, सो दिस एंगल इज द एंगल नोन एज एंगल इन द सेमी सर्कल विच इज 180 degree. फाइन, सो डायमीटर द लॉन्गेस्ट कॉर्ड, एंगल इन द सेमी सर्कल, इट्स एंगल इन द सेमी सर्कल विच इज हाफ 360 degree विच इज 180 degree. चल, सो दीज आर द इंफॉर्मेशन दैट वी हैव टू टेक अप टू गो अहेड इन दिस चैप्टर. ठीक है, ये सारे एलिमेंट्स को ध्यान रखते हुए आगे चलते हैं. नाउ इसमें ये जो थ्योरम है, व्हाट इज दिस थ्योरम से? इक्वल कॉर्ड्स ऑफ अ सर्कल सबटेंड्स इक्वल एंगल्स एट द सेंटर. अब हमने बोला है कि हम ये कॉर्ड्स जो है सेंटर पे एंगल सबटेंड करता है, तो व्हाट इज द मेजर ऑफ द एंगल्स? इट इज एंगल ए ओ बी एंड इट इज एंगल पी ओ क्यू. ठीक है, ये दो कॉर्ड्स है ए बी एंड पी क्यू. अब ये ए बी एंड पी क्यू कैसे कॉर्ड्स हैं? दे आर इक्वल कॉर्ड्स, दे आर इक्वल कॉर्ड्स. सो दैट मीन्स इनके लेंथ्स जो है सेम रहेंगे. अब इंफॉर्मेशन ये है कि व्हेनेवर टू कॉर्ड्स आर इक्वल, दे विल सबटेंड इक्वल एंगल्स एट द सेंटर. सो दैट मीन्स एंगल ए ओ बी एंड एंगल पी ओ क्यू, ये दोनों इक्वल होंगे. अब इसको कैसे हम प्रूव करेंगे? ऑब्वियसली हम इसको प्रूव करेंगे थ्रू कॉन्ग्रुएंस. याद करके देखो बच्चों, अगर हमें कुछ इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग ट्राइंगल्स या कोई फिगर के बारे में हमें डिस्कस करना है, तो हम उसको डिस्कस करते हैं थ्रू कॉन्ग्रुएंस. और कॉन्ग्रुएंस हमने ट्रायंगल में पढ़ा है, तो ट्रायंगल में पढ़ा है तो हमें ट्रायंगल बनाना पड़ेगा. तो अब हमारे पास तो इन्फॉर्मेशन था ए बी एक कॉर्ड है विच इज सबटेंडिंग एन एंगल ए ओ बी, तो ऑटोमेटिकली एक ट्रायंगल बन रहा है ए ओ बी. लाइकवाइज पी क्यू के साथ भी एक ट्रायंगल बन रहा है पी ओ क्यू. तो हमें अब क्या प्रूव करना है? एंगल ए ओ बी एंड एंगल पी ओ क्यू आर इक्वल. ये तब प्रूव होगा व्हेन इट इज कॉन्ग्रुएंट, दीज टू ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट. तो हम विल लुक फॉर द क्राइटेरियाज दैट वी कैन हैव फॉर कॉन्ग्रुएंस ऑफ दीज टू ट्राइंगल्स. वो कहाँ मिलेगा अपने को? गिवन में मिलेगा. देखिए कुछ तो मिलेगा, आप ढूंढ के देखिए. इक्वल कॉर्ड्स, इक्वल कॉर्ड्स का मतलब क्या है? ए बी एंड पी क्यू आर इक्वल, तो ये जो लेंथ है इसके इक्वल है. फाइन, अब हमें और क्या ढूंढना है? ये दोनों ट्राइंगल्स में और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है. अब हमारे पास सिर्फ ये दोनों एंगल्स इक्वल प्रूव करने हैं, दोनों इन्फॉर्मेशन, इसके अलावा कुछ नहीं है. आप लोग ध्यान से देखो बच्चों, कुछ ना कुछ तो इन्फॉर्मेशन आपको दिखेगा. क्या दिख रहा है? ए ओ जो है रेडियस है सर्कल का, ओ बी जो है रेडियस है सर्कल का, बिकॉज ए बी पी क्यू क्या है? दे आर पॉइंट्स ऑन द सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल. सो ऑब्वियसली ऑल द डिस्टेंसेज, दैट इज डिस्टेंसेज ऑफ ए बी पी क्यू, जिसका भी कोई भी पॉइंट ले लो, उसका डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर विल ऑलवेज बी इक्वल. हमारे पास ये इंफॉर्मेशन है कि ए ओ, ओ बी, ओ पी एंड ओ क्यू दे आर ऑल इक्वल. तो हमें तो यही तो चाहिए था, यही तो चाहिए था. हमने इसको एक कर दिया, वी हैव दिस. देखिए अब आपको फिगर में क्लियरली दिख रहा है,
वी हैव वन साइड इक्वल विच इज गिवन, ये हमारे पास इंफॉर्मेशन थ्रू द डेफिनेशन ऑफ सर्कल वो है. सो ऑल थ्री साइड्स आर इक्वल, अगर ऑल थ्री साइड्स आर इक्वल दैट मीन्स द ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट. अगर ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हुए तो इसके रिमेनिंग एलिमेंट्स भी इक्वल होंगे. अब रिमेनिंग एलिमेंट्स क्या क्या है, द एंगल्स, ये एक एंगल, ये एक एंगल, हमें उससे मतलब, हमने हमें सिर्फ इस एंगल से मतलब है क्योंकि हमें कुछ प्रूव करना है. तो कैन यू गेट दिस एंगल, देखिए ए ओ बी, ए ओ बी इस ऑर्डर में, आप इसमें भी लिखे पी ओ क्यू आ गया इक्वल, दे आर इक्वल. सो दे आर इक्वल बिकॉज ऑफ द करेस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ द टू कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स. सो व्हाट हैव वी प्रूव्ड, वी हैव प्रूव्ड दैट द टू कॉर्ड्स विच आर इक्वल इन लेंथ दे सबटेंड इक्वल एंगल्स. फाइन, अब इसके जैसे उल्टा एक ऑपोजिट दैट इज कन्वर्स. इसका कन्वर्स क्या है, अगर मान लो इफ टू एंगल्स ऑफ सबटेंडेड एट सेंटर ऑफ अ सर्कल आर इक्वल दैन द कॉर्ड्स आर इक्वल. अब इसका ऑपोजिट, हमें इंफॉर्मेशन है कि द एंगल्स आर इक्वल, द एंगल्स सबटेंडेड बाय टू डिफरेंट कॉर्ड्स ए बी एंड पी क्यू दे सबटेंड इक्वल एंगल्स. सो इफ दैट इज सो देन द लेंथ्स ऑफ द कॉर्ड्स विल बी इक्वल. तो आप इनको कैसे प्रूव करेंगे, ट्राइंगल ए ओ बी एंड ट्राइंगल अगेन, ऑब्वियसली ट्राइंगल ए ओ बी एंड ए पी ओ क्यू ही यूज करेंगे अपन, दोनों ट्राइंगल्स का कॉन्ग्रुएंस प्रूव करेंगे. देखते हैं अपन क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमारे पास ऑब्वियस है. देखिए आपके पास इन्फॉर्मेशन ए ओ बी इक्वल टू बी ओ पी ओ क्यू है, एंड दूसरा इन्फॉर्मेशन अगेन वही ए ओ एंड ओ पी आर इक्वल बिकॉज ऑफ द रेडियाई, एंड ओ बी एंड ओ क्यू आर इक्वल बिकॉज देयर रेडियाई. सो ट्राइंगल्स, दोनों ट्राइंगल्स का कॉन्ग्रुएंस दिख रहा है एंड दैट इज थ्रू एस ए एस, एंड हेंस द थर्ड वट एवर रिमेनिंग एलिमेंट्स आर देयर. रिमेनिंग एलिमेंट्स मीन्स तीन, दो और एंगल्स है क्योंकि एक एंगल तो यूज कर दिया और एक साइड है, हमें तो साइड से बात डिस्कस करना है. तो वी विल टेक अप द साइड ए बी इक्वल टू पी क्यू. सो दैट इज वॉट वी वॉन्टेड टू प्रूव, दैट इज टू कॉर्ड्स विच सबटेन इक्वल एंगल्स एट द सेंटर देयर लेंथ्स विल ऑलवेज बी इक्वल. Now next information that was regarding angle made subtended by a chord at the center. Fine. Now the question is, will equal chords of congruent circles? अब आप बताइए equal chords of congruent circle. What are congruent circles? Congruent figure हम word कहाँ भी use किए थे? Equality. Equality means हमने use किया था triangle, that is two triangles are congruent when every element of that is same. That is आपने जो जो sides use किए their side, respective sides are equal, respective angles are equal. अब ये circles के congruence की बात करेंगे तो circles में तो सिर्फ एक ही element है, that is radii. तो अगर हम overlap कैसे कर सकते हैं, when can two circles overlap, when they both have the same radius. तो दोनों circles congruent तब होंगे when their radius are same. तो अब ये same जो question हमने अभी discuss किया, two chords are equal in length, they subtend equal angles at the center. तो ये जो कॉर्ड्स है दे आर इक्वल इन लेंथ, देयर रेडियस, देयर कॉन्ग्रुएंट सर्कल्स. तो कॉन्ग्रुएंट सर्कल्स का मतलब दे विल ओवरलैप. सो ऑब्वियसली द एंगल विच इट सबटेंड्स एट द सेंटर विल बी, दे विल बोथ बी इक्वल. सो दे आर गोइंग टू बी इक्वल. सो इट डजेंट मेक एनी डिफरेंस इफ इट इज टू डिफरेंट सर्कल, इट इज टू डिफरेंट कॉन्ग्रुएंट सर्कल और इट्स इनर सर्कल. It's the same thing. Congruent circles mean the radius are same. Same but if the chords of a congruent circle subtend equal angles, then the length of the chords will also be same. Fine. Now we move on to the next theorem. The theorem says the perpendicular from center of a circle to the chord, it will bisect that chord. There's a line. This line is perpendicular which is drawn from the center. That perpendicular, it's perpendicular to the chord. It's perpendicular to the chord. AB जो chord है, इसके perpendicular है. इसके perpendicular है. तो ये जो chord है, इसके perpendicular है. तो ये chord को bisect करेगा. That's what it says. So how do we take up? That is, you have to prove that the measure of angle APO and OPB there. It is given that they are perpendicular. We have to prove that it is bisecting. Bisecting means we have to prove that AP equal to PB. फिर से देखिए, आप देखेंगे तो देखिएगा ना, ये दोनों क्या है? They are two triangles. We find there are two different triangles AOP and OPB. They are two different triangles.
आपको क्या प्रूव करना है? अगर आपको एपी एंड पीबी आप इक्वल प्रूव करना है तो आपको ऑब्वियसली क्या प्रूव करना है? द ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंस। बस ट्राई करते हैं, अपन कोशिश करके देखते हैं इन्फॉर्मेशन जो है हमारे पास उसमें क्या क्या है। ए ओ दैट इज रेडियस ऑफ द सर्कल, फाइन दैट्स अ रेडियस ऑफ द सर्कल। ओ पी कॉमन है, कॉमन है तो दे विल बी इक्वल, दोनों ट्राइंगल्स के लिए इक्वल हो जाएंगे। एंड थर्ड पार्ट जो है दैट इज थर्ड पार्ट जो है ट्राइंगल एंगल ए पी ओ, ए पी ओ ओ पी बी दैट्स इक्वल। एंड वाई इज इट इक्वल? बिकॉज दोनों के मेजर्स 90 डिग्री है। 90 डिग्री क्यों है? क्योंकि ओ पी इज दैट्स गिवन टू अस, ओ पी इज परपेंडिकुलर टू ए पी, सो इट्स परपेंडिकुलर, इट हैज सेम मेजर्स, ठीक है। सो दीज टू एंगल्स आर इक्वल। तो अब अपने पास क्लियर इंफॉर्मेशन है, देखिए दिस इज वन साइड, वन एंगल इज 90 डिग्री राइट हाइपोटेन्यूज। हेलो हेलो, यस मैम वी कैन हियर यू। इज माय वीडियो देयर? नो इट्स नॉट, चेक इट, शैल आई कंटिन्यू? प्लीज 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 कंटिन्यू। ओके, नाउ वी फाइंड दैट ओपी एंड ओपी इज परपेंडिकुलर, वी गेट दिस मेजर एंगल इक्वल टू 90 डिग्री। हेंस द टू ट्राइंगल्स एपीओ इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल बीपीओ, दैट इज बाय राइट हाइपोटेन्यूज एंड साइड, so that's known as RHS. And once the triangles are congruent, आपके third element जो required element है, हमें क्या prove करना था? AP and PB are equal. That is already proved equal. खत्म. That's complete. So that means अगर हमने एक line बनाया है which is perpendicular to a chord, it which is passing through center. ये याद रखना बच्चों, ये जरूर याद रखना. It should pass through the center. Perpendicular should pass through the, it's not any perpendicular, it is a perpendicular which is passing through the center, will always bisect the chord. Fine. Now we have the next is okay. Connected to the solely. So that is ma'am, we don't have much time. Maybe we can continue the same theorem, the theorem number 4 in the next class. Sure. Okay. Thank you. Thank you, ma'am, for clearing the concept of circles, starting with the definition of circle. And we understood the first three theorems, and we'll be continuing in the next program. Thank you so much, ma'am, for being with us today. Thank you. Have a nice day, all of you. You too, ma'am. थैंक यू टू ऑल द व्यूअर्स एज वेल फॉर बींग अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम। उम्मीद करते हैं आपको कार्यक्रम अच्छा लगा होगा, आपने सर्कल्स का कॉन्सेप्ट समझा होगा, मैम के साथ कुछ क्वेश्चन सॉल्व भी किए होंगे। और इसके बाद अगर आपको कोई भी डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं, किसी भी क्वेश्चन में परेशानी आती है, तो आप हमसे वो शेयर कर सकते हैं। बहुत सारे माध्यम हैं जिनके ज़रिए आप हमसे पहुँच सकते हैं, हम तक पहुँच सकते हैं, और टिकर की फॉर्म में आप तक वो माध्यम पहुँचाए भी जा रहे हैं। तो इसी के साथ हम अपना मैथ्स का ये कार्यक्रम यही समाप्त करते हैं, जहां हमने सीखा सर्कल्स चैप्टर नंबर 9। और अब अगला जो कार्यक्रम है हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं, वो है हमारी वेबिनार सीरीज़, बेहद ख़ास सीरीज़ है, तो उन्हें आप ई विद्या चैनल्स पर देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं हूं तन्वी खुराना, और जाने से पहले एक बार आप सभी को याद दिलवाना चाहूंगी कि देश में, पूरे देश में चुनाव का पर्व चल रहा है और बहुत धूमधाम से मनाया जा रहा है, तो आप भी उसमें हिस्सा ज़रूर लीजिएगा। लोकतंत्र को मजबूत करने की जिम्मेदारी हम सभी की है। मैं हमेशा वोट करती हूँ, आप भी अपना वोट ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू सो मच, Have a great day ahead, and I'm Tanvi Khurana. I'll take a leave of you. Namaskar.